શક્તિ મંત્રી સી આર પાટીલ ની અધ્યક્ષતા માં યોજાયા પત્રકાર પરિષદ ભારત સરકાર દ્વારા કરાયેલ જીએસટી માં ફેરફાર કરવામાં આવ્યો પત્રકાર પરિષદમાં ગૃહ રાજ્ય મંત્રી હર્ષ સંઘવી સહિત સાંસદ મુકેશ દલાલ રહ્યા ઉપસ્થિત સાથે અન્ય રાજ્ય મંત્રીઓ અને મેયર સહિત અન્ય હોદ્દેદારો હાજર રહ્યા બાવીસ સપ્ટેમ્બર થી જીએસટી ના નવા દર થશે લાગુ વોટર હાર્વેસ્ટિંગ માટે આઠ મહિનામાં બત્રીસ લાખ ઉભા થયા છે સ્ટ્રક્ચર વોટર સપનાને સાકાર કરવા માટે મળી રહ્યો છે વેગ સુરત જિલ્લામાં સાડત્રીસ હજાર થી વધુ રેઇન વોટર હાર્વેસ્ટિંગ સ્વચ્છતામાં પ્રથમ નંબર લાવવા બદલ સફાઈ કર્મીઓ તથા સુરતની જનતાનો જનતા માન્યો આભાર સફાઈ કર્મીઓને વિવિધ લોન વ્યાજ વિના મળે તે માટેની સ્કીમો થશે જાહેર સત્તરમી સપ્ટેમ્બરના રોજ સફાઈ કર્મીઓ નું કરાશે વિશેષ સન્માન हमारे देश में जीएसटी आने के पहले अलग अलग राज्यों में अलग अलग प्रकार का टैक्स अलग अलग प्रकार के नियम और अलग अलग प्रकार के दंड की व्यवस्था थी इसके कारण अनेक राज्यों में व्यापार करने वाले लोगों को बहुत सी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता था माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी साहब ने एक देश में एक टैक्स की व्यवस्था होनी चाहिए उसी के कारण जीएसटी लाने का निर्णय किया 25 आठ साल पहले यह निर्णय हुआ और इस निर्णय के कारण आपने देखा होगा कि लोगों को सुविधाएँ बढ़ी पूरे देश में सभी राज्यों में एक ही कानून जो केंद्र का था वो लगा पहले केंद्र के कोई इसके अंदर इन्वॉल्वमेंट नहीं था उसके कारण चोरी की भी मात्रा बहुत बड़ी थी और आज एक व्यवस्था होने के कारण केंद्र के उसके ऊपर पूरा कंट्रोल होने के कारण चोरी में भी क्रमशः धीमे धीमे कम हो रही और धीरे धीरे बंद करने के लिए कोशिश हो रही आप जानते हैं कि सूरत में टेक्सटाइल में कहीं पाँच परसेंट टैक्स था कहीं वही कापड़ पर कोई जगह पर बारह परसेंट था उसके कारण वेल्यूशन में अलग अलग जो दर होने के कारण उसका फ़ायदा लेने की कोशिश होती थी उसके कारण व्यापारियों में कंपटीशन भी होता था और जो कुछ न कुछ लाभ लेने की कोशिश करते थे तो उनके लिए सबको एक दूसरे को नुकसान भी हो जाता आज सबको कपड़े टेक्सटाइल के ऊपर पाँच परसेंट टैक्स करके ये बहुत बड़ा काम माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने और फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला जी ने एक किया है इसके लिए उनके बहुत बहुत आभार भी करते हैं इस जीएसटी का दर जो पहले ज़्यादा था पहले सिर्फ जब शुरू हुआ तो छासठ लाख इक्यावन हज़ार इतने ही लोगों का रजिस्ट्रेशन हुआ था और आज आप देखिए दो हज़ार पच्चीस में आठ साल के बाद 1.51 पॉइंट डेढ़ करोड़ से ज़्यादा लोगों का रजिस्ट्रेशन इसके अंदर हुआ है क्रमशः सरकार की इनकम भी बढ़ी है सरकार की इनकम बढ़ती है तो सरकार देश के इंफ्रास्ट्रक्चर में उसका उपयोग होता है देश की सुरक्षा में उसका उपयोग होता है और आप देखते होंगे कि इसके कारण बहुत से इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट भी बहुत ही स्पीड में पहले से भी चल रहे थे अभी भी आगे बढ़ रहे और नए नए प्रोजेक्ट भी आ रहे हैं कि जीएसटी की सुविधा होने के कारण जो स्पर्धा थी स्पर्धा में आप देखिए अभी किसी के कोई गलत तरीके से फायदा लेने की कोशिश नहीं करता अब जी की वजह से जो आज तक निर्णय सिल में होते हैं उसमें कभी भी वोटिंग नहीं हुआ इसके अंदर विरोधी पार्टी के कई स्टेट में उनके मुख्यमंत्री हैं उनके फाइनेंस मिनिस्टर हैं। वो सब जब एक मत पर आते हैं जब एक सुर बनता है जब जी का निर्णय होता है ये भी हमारे देश में विविध पार्टियों की सरकारों होने के बावजूद जी काउंसिल में एक साथ निर्णय होता है ये भी अद्भुत काम आठ साल से ये कंटिन्यू चल रहा है ये जी के दर कम करने की वजह से कई जैसे डेयरी प्रोडक्ट है दूध दही पनीर वो सब उनको जी से बाहर रखा है जो कैंसर की दवाई है उसको भी उसके अंदर से बाहर रखा है तो इसका बहुत बड़ा फायदा होगा कई चीज़ें जो लोगों के जीवन में अत्यंत उपयोगी है उसको अठारह अच्छा और बारह पर से निकाल कर उसको भी पाँच परसेंट में लाया गया है इसके वजह से जो हमारे देश में बनने वाला माल है उसकी खपत बढ़ेगी उसका टर्न ओवर टर्न ओवर ऑर्डर टर्न ओवर उनका टर्नओवर बढ़ेगा और उसके कारण वो अच्छी क्वालिटी का माल बनाने के लिए भी प्रेरित होंगे देश के लोगों को भी अपने देश में बना हुआ माल अच्छी क्वालिटी सस्ते दाम में मिलेंगे तो भी वो माल लेने के लिए प्रेरित हो गए तो ये अपने आप में जीएसटी की वजह से बहुत से फायदे हैं कई लोगों ने कल एफएम ने खुद उसके लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस की हुई है तो बहुत से फायदे हमें जीएसटी के दर कम करने की वजह से ये मिलने वाले हैं लोकप्रिय प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र भाई मोदी जी का जन्मदिवस राज्य भर में आचार्य नरेन्द्र भाई मोदी जी ना थी लई ने प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री थी लई ने दुनिया भर में भारत एक विशेष शक्तिशाली देश सुधी प्रस्थापित थया सुधी की आ यात्रा जोड़े कुल मलाई ने चार सौ एक અદ્ભુત પ્લે બરાબર છે જે અડી કલાનું છે મલ્ટીમીડિયા મ્યુઝિક સુશાંતિ હોયને આ કાર્યક્રમ સાતમી તારીખે સાંજે 7 વાગે સ્થથના ખાતે એનો ઓપનિંગ છે અને આવનારા દિવસોમાં રાજ્યના વિવિધ જિલ્લાઓમાં વિવિધ એસોસિએશન દ્વારા આ કાર્યક્રમો અલગ અલગ જિલ્લાઓમાં રાખવામાં આવશે આ કાર્યક્રમમાં આજ સુધીનો ಸೌಖಿ ಬಹು ವಜೂ ಆರ್ಟಿಸ್ಟೋ ಏಕ್ ಸಾಥೆ ಪ್ಲೇ ಕರ್ತಾ ಜೆಹೆ ಅಂದರ್ ಹಾದಿನಿ ಸೈಜ್ ನಾ ಕ್ರಾಪ್ ಹೋಯ ರೆಇನಾ ದಬಾನಿ ಸೈಜ್ ನಾ ದಬಾವ್ನಾ ಕ್ರಾಪ್ ಹೋಯ ಎತಲೆ ಕೆ ಏತಮ್ ಜೀವಂತ ಆಪ್ ನಜರ್ ತಿ ಜೋಯಿ ಸಕ್ತಾ ಹೋ ಏ ಪ್ರಕಾರ್ نو ಆಪ್ಕಲೇ ಯಾ ಟೀನ್ dvara ತಯಾರ್ ಕರ್ವಾ ಮಾಗಾಯ ಚನ ಸುರತ್ಮಾ લેગ્રોન ડાયમંડ એસોસિએશન દ્વારા આ કાર્યક્રમનું આયોજન કર્યું છે અને આ કાર્યક્રમમાં સેલિયોનો સૌ સાથે મળીને સંસ્થાઓ બધી સાથે મળીને આયોજન કરી રહી છે અને અદ્ભુત પ્રતિષ્ઠા શેર બર્માથી મળી રહ્યો છે અને રાજ્યમાં બી તમામ જગ્યાઓ પર મોટા ભાગના જે ઓનલાઈન લોકોનું રિઝર્વેશન હોય એ આ કાર્યક્રમ માટે થયું છે આ અદ્ભુત કાર્યક્રમ છે અને દેશના પ્રધાનમંત્રી શ્રી આખી જીવન યાત્રા પર તૈયાર કરવાનો Pradeep Dolly, Jan Saksin Surat.